गाइस बिना टू वे स्विच आप मोटर को दो तरफ से स्टार्ट कर सकते हैं। जैसे कि मैं आपको प्रैक्टिकली दिखाता हूं। जो ये मोटर है ये हम किचन के अंदर से इसे स्टार्ट करके आपको दिखाने वाले हैं। ये किचन है, किचन के अंदर के एरिया में आपको मोटर चला के दिखाने वाले हैं। तो देखा आपने, आवाज़ तो आपको आ ही गई होगी। यहाँ से पानी की मोटर चल रही है। अब मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ से जहाँ मोटर लगी है यहाँ से भी आप पानी की मोटर को बड़ी आसानी से चला सकते हैं। तो देखा गाइस आपने किस तरीके से ये मोटर जो है दोनों तरफ से रनिंग कर रही है। अब देखना गाइस किचन से कैसे चलती है। बस सबसे लेटेस्ट वीडियो हम इलेक्ट्रिक साइंस ट्रिक यूट्यूब चैनल पे अपलोड करते हैं। आपको डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिल जाएगा और यहाँ पर नाम है, इसको सर्च करके आप जाके देखिए।